स्नोरिंग इन चिल्ड्रन। अगर बच्चा नींद में खर्राटे ले रहा है तो ये एक नॉर्मल बात नहीं है। इसका मतलब ये है कि आपके बच्चे को कहीं ना कहीं ऑक्सीजन की कमी हो रही है, इसलिए वो नाक से सांस नहीं ले पा रहा है और वो मुंह से सांस ले रहा है, जिसकी वजह से उसे खर्राटे आ रहे हैं। ज्यादातर इसका मिस डायग्नोसिंग होती है कि लोग इसको ADHD के नाम से बताते हैं कि अटेंशन डेफिसिट हाइपर एक्टिव डिसऑर्डर है, जबकि ये ADHD नहीं है। इस बीमारी को हम स्लीप एपनिया बोलते हैं। ये अक्सर मिस डायग्नोस हो जाता है। इस जानकारी को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें और स्लीप एपनिया के बारे में अगर और कुछ जानना हो तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, DM कर सकते हैं, मुझे फॉलो कर सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग।